अरे ये सब तो काफी नहीं है। ठीक है, तो चलो ग्योजा बनाते हैं। ग्योजा? और वो क्या होता है? बस देखते जाओ और मजे लो। ठीक है, दिखाओ। मास्टर जल्दी करो, जल्दी करो। ठीक है, चलो ऑनलाइन ग्रोसरी देखते हैं। हमें डम्पलिंग्स बनाने के थोड़े सामान की जरूरत पड़ेगी। इस स्किल से हमेशा फायदा ही हुआ है। ओह, यहाँ पर वाग्यू मीट भी है। सुई को भी देखना है। मैं आज कोई भी फालतू चीज नहीं मंगवाने वाला, सिर्फ काम की चीज मंगवाऊंगा। चलो खाना बनाना शुरू करते हैं, ठीक है? सबसे पहले सब्जियां काटेंगे।